डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है। जी बेटा, आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद शादिल है, शादिल हनीफा, और मेरा ये सेकंड टेस्ट है। टाइपिंग का दूसरा टेस्ट है आपका। अच्छा बेटा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। आप हमें ये बताएं कि एक्सेल में बनी हुई फाइल को क्या कहा जाता है? शीट। शीट कहा जाता है। ठीक है जी, शाबाश। स्टार्ट करें जी। शाबाश शाहज़ेल, वेरी गुड। बड़ी जल्दी ख़त्म कर लिया आपने। 56। वेरी गुड जी, बहुत अच्छे नंबर। बेटा इस हिसाब से चूँकि 50 से ऊपर नंबर हैं तो आपको 25/25 पूरे नंबर दिए जा रहे हैं। शाबाश, वेरी गुड।